दोस्तों जनरली ज़्यादा फ्रिजों में जो है कि प्रॉब्लम आता है कि नीचे कूलिंग नहीं होता है और जो है बीच में ब्लॉकेज का प्रॉब्लम आ जाता है। बट जो है दोस्तों इस फ्रिज में जो प्रॉब्लम है वो कुछ एकदम ही अलग टाइप का है दोस्तों। जैसा कि इसमें नीचे वाला जो ड्रॉअर है इसमें जो है बहुत ही ज़्यादा आइसिंग हो रहा है। पानी वानी बॉटल वगैरह जो रखे हैं पूरा जो है एकदम जम जा रहा है। सब्ज़ी वगैरह सब इसमें ख़राब हो जा रहा है पूरा आइस हो करके। एंड जो इसका प्रॉब्लम है दोस्तों वो जो है पीसीबी सेंसर का था और जो है कि ठीक हो चुका है। तो क्या आपके फ्रिज में भी ऐसा प्रॉब्लम आता है? और अगर आता है तो मुझे कमेंट करें, मैं इसका जो है समस्या का समाधान ज़रूर निकालूंगा दोस्तों। एंड आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।